अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू बैक अनदर व्लॉग। अभी मैं आई छत पे बर्ड्स के पास। तो अभी मैं आपको बर्ड्स, एक तो ये देखिए हमारे बर्ड ने सारी जगह काट दी है। ये आपको शायद नज़र आ रही हो, मैं आपको अंदर से दिखा दूँ। ये सारी जगह इन्होंने काटी है। ये नहीं है, ये छोटा, ये शरारती हमारा। इसने इसको मेरे बीच में रखी है। और उसके अलावा पानी वगैरह सबका मैंने चेंज कर दिया, दाना पानी सबका। वो देखें, वो हमारा बर्ड है जो बॉक्स में है। वो आपको नज़र आया कि नहीं? वो कोने में बॉक्स से निकला हुआ है जो। ये एक हमारा पेयर है। और वो ऊपर एग्जीबिशन, वो ऊपर बैठे हुए हैं पेयर दोनों। ये तो बस हर वक्त जो है ना इसी तरह ही लगे रहते हैं। और मुर्गा मुर्गी भी आज मैं आपको दिखाता हूँ। जो हमारा पैर है अल्बाइनो, नहीं करना अल्बाइनो, बच्चों खा लो, कुछ खा लो। ये भी बहुत कम जो है ना खाना खाते रहते हैं, बस हर वक्त एक दिल में आता है इनको बड़े केज में छोड़ दूँ, बस उधर ही हर वक्त बस घूमते रहें। पर इनको खाने का फिर मसला, खाएंगे क्या और पिएंगे क्या, ये फिर इनके लिए मसला नहीं। तो मैं इनको कब का छोड़ देता। और ये ऊपर एक जो पेयर बैठा हुआ है वो कोने में, ये देखें। हाँ, ये भी बड़ा सुस्त है। ये ऊपर वो बाग की तरह गया। मैं आपको अभी मुर्गी अपनी दिखाता हूँ। आ जाओ आज से। भाग गया, हाथ से नहीं आया। आ जाओ। मतलब ये बड़ा हो गया ना तो ये फिर कम हाथ में आते हैं। अभी ये उड़ सकते हैं सही। नहीं। अभी ऊपर आ गया मेरे कंधे पे। और मुर्गी हमारी जो है ना वो बाहर है। इसको अभी मैं बाहर नहीं लेके जाता क्योंकि अभी ये उड़ सकते हैं। ये बाहर है हमारी एक मुर्गी है, वो मुर्गा है हमारा ये। और अभी इसको देखिए, तो ये अभी मेरे कंधे पे ही है। और इस व्लॉग को हम करेंगे यहीं पे एंड। जो हमारे चैनल पे नए हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को शेयर किया करें, लाइक किया करें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह।